हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं भिंडी की सब्जी। यह सब्जी खाने में बहुत टेस्टी लगती है और बहुत जल्दी बन जाती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। भिंडी की सब्जी बनाने के लिए हमने 250 ग्राम भिंडी ली थी और उसको अच्छे से धोकर सुखा लिया था और उसके बाद इस तरह के छोटे पीसेस में उसे काट लिया है। 2 मीडियम साइज के प्याज जिसको हमने इस तरह से थोड़ा लंबा काटा है। जीरा, हींग, धनिया पाउडर, हल्दी और लाल मिर्च पाउडर। कुकिंग के लिए मस्टर्ड ऑयल, नमक, अमचूर पाउडर। 2 हरी मिर्च, आप चाहें तो इसको लंबा भी काट सकते हैं। सबसे पहले हम कढ़ाई को गरम करके उसमें मस्टर्ड ऑयल डाल देंगे और इसको पका लेंगे। हमारा तेल गरम हो चुका है, हम इसमें डालेंगे 1 स्पून जीरा, हाफ स्पून हींग और ऑनियन को फ्राई करेंगे। इसे आप लो टू मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करें। इसको हम जब तक फ्राई करेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती है। हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन होने लगी है। अब हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च और भिंडी। हम इसको 3-4 मिनट तक इसी तरह से चलाते हुए फ्राई करेंगे जिससे इसकी जो थोड़ी चिपचिपाहट है वो कम हो जाएगी। 3-4 मिनट हो चुके हैं। देखिए भिंडी में चिपचिपाहट बिल्कुल नहीं है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून हल्दी, 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर, 1 टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टेबल स्पून नमक। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसको 3-4 मिनट के लिए कवर करके पकने देंगे। बीच में आप इसको एक बार चला सकते हैं। 3-4 मिनट हो चुके हैं। अब हम सब्जी को एक बार चेक कर लेते हैं। सब्जी को आप इस तरह से बीच में चलाते रहें, नहीं तो सब्जी जल भी सकती है। हम सब्जी को चेक करेंगे। अभी हमारी सब्जी थोड़ा सा कच्ची है, हम इसको दोबारा से कवर कर देंगे। इसे आप लो फ्लेम पर ही पकाएं। इसको हम दोबारा फिर से 3-4 मिनट के लिए कवर करके पकने देते हैं। 3-4 मिनट हो चुके हैं। अब हम अपनी सब्जी को चेक कर लेते हैं। ये देखिए हमारी सब्जी बन चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे 1 स्पून अमचूर पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमारी सब्जी बनकर रेडी हो चुकी है। अब हम इसे सर्व करने के लिए बाउल में निकाल लेंगे। आप इस सब्जी को पूरी के साथ, पराठे के साथ या दाल चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। आप इस रेसिपी को ट्राई करें और हमें बताएं आपको यह कैसी लगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकॉन को प्रेस करें जिससे हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचते रहें। इसी के साथ आप सभी को राधे राधे।